हरे कृष्ण। सो आई एम ऑडिबल? आई एम ऑडिबल प्रॉपरली? ओके, यस प्रभु जी, यू आर। थैंक यू वेरी मच फॉर गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी टू स्पीक ऑन दिस फोरम। एक्चुअली दिस वाज इंस्ट्रक्शन ऑफ श्री गौर प्रभु ओनली दैट आई शुड स्पीक, सो आई एम स्पीकिंग ऑन हिज बिहाफ ओनली एंड ऑन फॉलोइंग हिज इंस्ट्रक्शन। आई ट्राई टू स्केप फॉर लास्ट 2-3 वीक्स बट फाइनली आई गॉट कॉट एंड आई हैव टू स्पीक नाउ। So it is the same like the first class when I gave in Moscow, that I'm not having any realization of myself, but I'm just sharing what I've heard from the seniors and I've read from the Srila Prabhupada books. So today I would like to speak on Srimad Bhagavatam. I am taking some expert from Srimad Bhagavatam. Whenever we speak about chanting, we can never forget about Ajamil, and Srimad Bhagavatam glorifies Ajamil. Ajamil's pastime is very important for devotees who are chanting. So maybe I will speak in Hindi also in between, because some things it were difficult for me. It's difficult to speak in English, because generally I preach in Hindi and I read in Hindi also most of the time nowadays. So it will be difficult, so please adjust with me. So whenever we think about chanting, so we have to speak of Ajamil. So what is the background of Ajamil's pastime? When Shukadeva Goswami spoke about hellish planet, 28 hellish planets, so Parikshit Maharaj got very much tensed, like you say, he was stressed that how a living entity will escape these 28 hells, 28 types of hell, these hellish planets. So then he asked Shukadeva Goswami, said, what is the remedy to get escape from these 28 hellish planets, from these hellish planets, the life of hellish planets? How a jivatma can escape from this? So then Shukadeva Goswami started speaking about Ajamil pastime. So let me tell you one story. So like I speak in Hindi, it will sound very better, I think. Jaise hame koi kuch batata hai, तो हमें कुछ समझ नहीं आता है, तो हमें हमारे पेरेंट्स क्या बोलते हैं, चलो मैं तुम्हें एक स्टोरी सुनाता हूँ। उसी तरह से सुखदेव गोस्वामी ने परीक्षित महाराज को कहा कि चलो आई गिव यू आई टेल यू ए पास टाइम अबाउट अजामिल, सो हाउ हाउ वी कैन एस्केप फ्रॉम दिस हेली हेली प्लैनेट। So then Parikshit Maharaj started here listening about the Ajamil pastime from Sukadeva Goswami. I'll better speak in Hindi, I think, otherwise will not be able to cover anything much. So इस तरह हम देखते हैं कि किस प्रकार से जो सुखदेव गोस्वामी स्टार्ट करते हैं इस कथा को, तो इसमें बहुत सारे पास टाइम ऐसे हैं, बहुत सारे टीचिंग्स हैं इस अजामिल की कथा में जिसमें हमें सीखने को मिलता है। सबसे पहले तो हम देखते हैं कि व्हाट वाज द मिस्टेक डन बाय अजामिल, व्हाट वाज द मिस्टेक ही डिड जिसकी वजह से उनको इतना ज्यादा सफर करना पड़ा या इतना ज्यादा उनको आगे प्रॉब्लम आया। सबसे पहला मिस्टेक क्या था? ही हैड ए अशुद्ध दर्शन, अशुद्ध दर्शन। सो व्हेनेवर वी स्पीक ऑफ चैंटिंग, चैंटिंग इज ए वेरी सेंसिटिव इशू, चैंटिंग इज वेरी सेंसिटिव, इट डिपेंड्स ऑन वेरी स्मॉल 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 थिंग्स। If we done a small Vaishnava apradh about anything, we may lose chanting, taste in chanting, taste in holy names. So उसी तरह से हम देखते हैं कि एक एक चीज हमारे जपा के ऊपर एक्ट करती है। हमारा खाना, हमारा देखना, हमारा सुनना, हमारा पहनावा, एक एक चीज जो है हमारे इस पर असर करती है। बिकॉज जब भी हम कुछ देखते हैं वो हमारे ब्रेन पे, सबकॉन्शियस माइंड पे एक इम्प्रेशन डालती है। उसको संस्कार भी कहा जाता है। संस्कार को अगर इंग्लिश में कहा जाए तो दे आर कॉल्ड एज इम्प्रेशंस। तो व्हेनेवर वी सी एनीथिंग रॉन्ग, इट पुट्स ए इम्प्रेशन ऑन आवर सबकॉन्शियस माइंड। सो वन ऑफ द मेन टीचिंग वी शुड लिसन दैट वी शुड अवॉइड अशुद्ध दर्शन, अशुद्ध दर्शन। ऑफ कोर्स इन कलयुगा इट्स नॉट पॉसिबल नाउ टू अवॉइड दिस, बिकॉज व्हाट अजामिल सॉ इन ए जंगल अलोन, नाउडेज इट इज विजिबल आउटसाइड, but for that what still we should be avoiding. His great Radhesham Prabhu says, he says, the first glance is innocent. Whenever we see something, some
male or female, opposite sex, then first glance is innocent. And when we try to see second time, it is deliberate. We're deliberately seeing, watching once again. And third, he says, we are gone. So he says, like, अगर हम पहली बार किसी को देखते हैं तो वो कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो इनोसेंट है, क्योंकि हम एक बार सबको देखे हैं, आंखें बंद करके नहीं चल सकते. पर सेकंड टाइम जब हम दुमड़ के देखते हैं किसी चीज को, किसी ऑपोजिट सेक्स के व्यक्ति को, तो वो डेलिबरेट है, वी डेलिबरेटली डू दैट. एंड थर्ड वी आर गॉन, मैं वंस अगेन वी आर ट्राइंग, थर्ड टाइम फोर्थ टाइम वी आर ट्राइंग टू सी दैट, इट मीन्स वी आर गॉन, वी आर गेटिंग स्टक इन टू दैट नाउ. सो इसी तरह से हम देखते हैं कि अजामिल ने क्या किया था, अशुद्ध दर्शन किया, अशुद्ध दर्शन किया, जिसकी वजह से उनके पाप करने का टेंडेंसी हुआ, है ना. वो इंद्रिय तृप्ति करना चाहते थे, उनके अंदर इच्छा आया कि वो इंद्रिय तृप्ति करना चाहते हैं, और वो स्टार्ट कहाँ से हुआ, बिल्कुल जब उन्होंने अशुद्ध दर्शन किया. तो इसीलिए कई हमारे सीनियर भक्त बताते हैं कि जब भी अगर हम किसी नाव में हैं, वी आर सेलिंग सम बोट, वेन एवर देर इज ए स्मॉल होल, इट कैन बी क्लोज वेरी इजिली. And whenever it increase, the water comes in the boat, now we are gone, almost gone. So, सबसे पहले हमें को stop करना पड़ेगा very initial stages पे, initial stages पे. आजकल हमारे हाथ में जो मोबाइल है, स्मार्टफोन है, जो हमारे को स्मार्ट बनाने का प्रयास करता है, लेकिन उसने हमारे को स्लेव बना लिया एक्चुअली, है ना. हम उसके बिना नहीं रह सकते, और वो हमारे को जो दिखाना चाहता है दिखाता है एक्चुअली. जो हमारे माइंड में चल रहा होता है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस उसको कैच कर लेती है और उसको पकड़ कर दिखा देती है हमको. तो हमारी बुद्धि के अंदर जो भी चलेगा, माइंड में जो भी चलेगा, वो जो मोबाइल आजकल वो एआई के थ्रू हमारे को सामने निकाल के दिखा देता है. सो इट्स वेरी डिफिकल्ट एंड वेरी इंपॉर्टेंट ऑल्सो दैट वी शुड अवॉइड अशुद्ध दर्शन. सेकेंडली, इस अशुद्ध दर्शन से क्या हुआ, उन्होंने आगे करने का प्रयास किया. आगे क्या, उस लड़की उस वैश्य को अपने घर पे लेके आए, घर पे लेके आए, तो उन्होंने उसके बाद क्या किया. इसके सेकंड पॉइंट इसके अंदर आता है कि जब भी हम कोई एक पाप करते हैं या इंद्र तृप्ति की वजह से पाप करते हैं, वो पाप आगे और पाप करवाता है. जब वो उन्हें उसको घर लेके आए, तो बाद में उन्होंने क्या किया, अपनी सुंदर पत्नी जो थी, उनकी जो पत्नी थी, उसको घर से बाहर निकाला, उसको उसके ऊपर उन्होंने गलत व्यवहार किया उनके साथ. और फिर तीसरा, उसके बाद उन्होंने क्या किया, उन्होंने अपने माता पिता को भी घर से बाहर निकाल दिया, है ना. और ये सब क्यों हुआ, ये क्यों हुआ, इसका कारण क्या देखा जा सकता है, कि जो वो वैश्य थी वो अपने हाथ से उनको भोजन करवाती थी, अपने हाथ से खाना बना के खिलाती थी. तो इसमें अभी क्या नेक्स्ट पॉइंट क्या आ रहा है, अशुद्ध भोजन का, मतलब जो हमारे भोजन के थ्रू जो अशुद्धता जाती है, उसके वजह से आ रहा है. ऐसे बहुत सारे पास्ट टाइम्स हैं, ऐसे बहुत सारी कथाएं बताई जाती हैं, जिसमें हम देखते हैं कि जो बनाता है उसकी चेतना उसके अंदर ट्रांसफर होता है, और वो हमारे एक्ट करता है, हमारे ऊपर एक्ट करता है, हमारे अंदर वैसी वैसी टेंडेंसीज आ जाती हैं. तो इस तरह हम देखते हैं कि जब वो अवैश्या जो भोजन बनाती थी, जो वैश्या के बने हुए भोजन को खाते थे वो, तो उनके अंदर पाप करने की टेंडेंसी और आ गई, और आ गई, आ गई. तो उन्होंने फिर बाद में चोरी करना शुरू कर दिया, और उन्होंने ऐसे ऐसे सिंस करने शुरू किए, ऐसे ऐसे पाप करना शुरू किया. तो किस तरह से एक पाप जो है, एक अशुभ दर्शन जो है, एक इंद्र तृप्ति की इच्छा को लेके आया, उस इंद्र तृप्ति की इच्छा से उसने आगे कुछ स्टेप उठाए, एक्शन लिए, जो इन अशुद्ध एक्शन हो गए एक तरह से, वो करते करते आगे जाके खराब हुआ. तो इसी तरह से हमारे जो जपा है, हमारा जो चैंटिंग है, हमारा जो स्पिरिचुअल लाइफ है, उसमें ये छोटी छोटी चीजें बहुत एक्ट करती हैं. स्पेशली चैंटिंग तो एक इतना सेंसिटिव है कि अगर आप शाम को किसी के ऐसे भोजन करके आते हैं जो प्रॉपर नहीं है, या जहाँ चेतना ठीक नहीं है, या किसी हलवाई के हाथ का खाया हुआ है, बनाया हुआ है, या अच्छी जगह से ऐसा नहीं है, तो उसके भी हमारे ऊपर प्रभाव पड़ता है. अगले दिन हमारा जपा है, हमारे प्रभाव पड़ता है, पड़ सकता है, हमारे टेस्ट के ऊपर प्रभाव पड़ सकता है. हमारे वैष्णव अपराध, अगर हमने किसी वैष्णव अपराध किया, किसी के बारे में निंदा किया, तो हमारी जपा के ऊपर असर करेगा. तो हमारा जो चैंटिंग है, इट्स वेरी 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 सेंसिटिव. फिर सेकंड हम इसमें से देखते हैं, इसमें से ले सकते हैं कि किस प्रकार से बाद में जब उन्होंने, इसमें एक और टीचिंग ले सकते हैं कि किस तरह से उन्होंने जो नाम जो था अपने बेटे का, नारायण रखा. कैसे रखा उन्होंने नाम, क्योंकि वो एक ब्राह्मण थे, अपने परिवार से ब्राह्मण थे, और उनके मन में कई ऐसी इंप्रेशंस थे, संस्कार थे, कि जब उन्होंने अपने पुत्र का नाम रखने लगे तो उन्होंने नारायण रखा. उन्होंने चाहे वो उस समय डिवोटी नहीं थे, उस समय वो कुछ ऐसा आध्यात्मिक नहीं थे, लेकिन फिर भी उन्होंने जो पॉइंट्स उनको पहले के याद थे, उनके संस्कार थे, उसके वजह से उन्होंने उनका अपने पुत्र का नाम नारायण रखा, जो कि उनके लिए बहुत बड़ा एक, जिसने उनको बहुत बड़ा रक्षा किया. और जबकि उन्होंने जो अपने पुत्र को पुकारा था,
वो उन्होंने पुत्र को पुकारा था, ना कि उन्होंने भगवान का नाम लिया था, लेकिन भगवान ने इसको नारायण जो है वो चारों विश्वदूत प्रकट हुए, ये हम सब कथा जानते हैं। तो इस तरह हम देखते हैं कि किस प्रकार से अनकॉन्शियसली लिया हुआ भगवान का नाम भी जो है हमारे को बहुत बड़ा खतरे से बचा सकता है। भगवान भगवद गीता में कहते हैं, नेहा विक्रम नाशोस्ति प्रत्यवायो न विद्यते स्वल्पम अपेस्य धर्मस्य त्रायते महतो व्याहते। स्मॉल स्मॉल एंडेवर इन दिस पाथ कैन सेव यू फ्रॉम ए बिग बिग बिगेस्ट डेंजर। इस तरह हम देखते हैं कि उन्होंने छोटा सा एक चीज किया, अपने अपने पुत्र को पुकारा नम्मा भास की स्टेज पे, बिल्कुल डायरेक्ट उन भगवान को भी नहीं पुकारा, लेकिन भगवान ने उनकी रक्षा की, पवित्र नाम ने उनकी रक्षा की। इस तरह हम देखते हैं कि किस तरह एक अनकॉन्शियस माइंड में लिया हुआ नाम भी जो है हमारे को बहुत रक्षा देता है। जैसे आप सबका भी एक्सपीरियंस होगा, हमारा भी एक्सपीरियंस है, जो हम इनिशियली जुड़े थे कृष्णा कॉन्शियस में, तब हम सारे नियमों का पालन नहीं करते थे, खाने पीने में भी गलत चीजें खाते थे, लेकिन फिर भी जब हमने भगवान का नाम शुरू किया, जब हमें श्री गौर प्रभु वगैरह डिवोटीज ने हमें वहां पे इंस्पायर किया, तो जब हम जप करना शुरू किए थे, तो उस समय हमारे को बहुत बड़ा शुद्धिकरण हुआ, इससे बहुत शुद्धिकरण होना शुरू हुआ। हम एक दो माला करते थे उस समय, लेकिन एक दो माला करने के बाद भी हम अपने अंदर बहुत सारे बदलाव देखने लगे। तो भगवान के नाम में बहुत शक्ति है कि वो बहुत अच्छा बहुत तीव्रता से असर करता है, और स्पेशली जब हम भगवान की तरफ जाने का प्रयास करते हैं, इनिशियल स्टेजेस में होते हैं, भगवान बहुत हमारे को रक्षा करते हैं। भगवान अपने नामों में पूरी शक्ति दिखाते हैं, दिखाते क्या हैं अभी भी, लेकिन हमें दिखती नहीं है, पर उस समय हम देख पाते हैं। क्यों? क्योंकि उस समय हम पूरी तरह सरेंडर होने का प्रयास करते हैं। हम उस समय जब हम स्टार्टिंग इनिशियल स्टेजेस में आते हैं, तो हम बहुत परेशान होते हैं। जैसे भगवद्गीता में भगवान कहते हैं कि चार तरह के लोग मेरे शरण में आते हैं, अर्थ के लिए आते हैं, आर्थी के लिए आते हैं, अर्थ आर्थी और ज्ञान के लिए आते हैं और जिज्ञासा के लिए आते हैं। तो जब हम लोग बहुत परेशान होते हैं, तो हम भगवान की शरण बहुत तीव्रता से लेते हैं, और भगवान जो है उस समय हमारी बहुत हेल्प करते हैं। और हमने ये महसूस किया है कि जब इनिशियल स्टेजेस में, आप सबका भी एक्सपीरियंस रहा होगा, कि जब हम भगवान का नाम का जब शुरू शुरू में लेते थे, तो बहुत ही अच्छा होता था, और उसमें हमारे आंसू भी आते थे, हमारे को फीलिंग भी होता था, क्योंकि हम फुली सरेंडर थे, कि हमारे पास, हमें लगता था कि भगवान के सिवाय हमारा कोई सहारा नहीं है। और हमने ये देखा है अपने अपने केस में भी देखा, कि इस तरह से भगवान हमारा रक्षा करे, भगवान ने हमारे को शुद्धिकरण किया, जबकि हम इतने कोई रूल्स फॉलो नहीं करते थे, कोई भक्तों का संग भी नहीं लेते थे, सिर्फ भगवान के नामों का जप करते थे, कोई पुस्तकें भी नहीं पढ़ते थे, सिर्फ भगवान के नामों के जप में इतनी शक्ति है। लेकिन ग्रेजुअली क्या होता है, ग्रेजुअली क्या होता है, जैसे जैसे हम आगे बढ़ते हैं, हमारा एक्चुअली हमारा सरेंडर और बढ़ना चाहिए, लेकिन भगवान क्या करते हैं, अपनी कृपा को विड्रॉ करते हैं, है ना। इसके अंदर भी आप देखोगे, अगर आप अजामिल का कथा पढ़ोगे, तो पहले विष्णुदूत आए अजामिल को बचाने के लिए, उन्होंने उनको ज्ञान भी दिया, फिर वो अंतर ध्यान हो गए, गायब हो गए। अब अजामिल ढूंढ रहे हैं कि वो कहाँ गए, वो कहाँ गए, वो है ना, कहाँ गए उनके विप्रलम्बा जो उनसे वियोग में, कि वो कहाँ गए कहाँ गए। उसी तरह से भगवान क्या करते हैं, हमारे उसमें से ले लेते हैं। जैसे हम देखते हैं बच्चों के एग्जाम्पल में, कि बच्चे को हम चलाने का प्रयास करते हैं स्टार्टिंग में, तो उसकी फिंगर पकड़ के चलाते हैं उसको, और बाद में फिंगर छोड़ देते हैं, तो बच्चा ढूंढता है कहाँ गए मेरे बाबा, छुप जाते हैं पीछे। उसी तरह से भगवान भी ऐसे करते हैं, इनिशियल स्टेज में भगवान हमारे को बहुत वो देते हैं, ऐसा लगता है हमारे को, है ना, और बाद में लगता है कि भगवान कहाँ गए, भगवान सब है, देख रहे हैं वो। पहले भगवान अपना हमारा प्रयास में हेल्प कर रहे थे, अब भगवान हमारा प्रयास देखना चाहते हैं, भगवान चाहते हैं कि हम कितना प्रयास करते हैं उनको पाने के लिए, उनको उनका नाम जपने के लिए, हमें कितना इंटरेस्ट है उनसे मिलने के लिए। तो इस तरह देखते हैं। एक बार हमने एक बार हिज ग्रेस राधा कुंड प्रभु है प्रभुपाद डिसाइपल, उनसे हमने प्रश्न पूछा था, उनसे हमने प्रश्न पूछा था कि प्रभु जी ऐसा क्यों होता है कि पहले जब इनिशियल स्टेजेस में जब आते हैं, हम बहुत अच्छा जप करते हैं, सब कुछ बड़े अच्छे से करते हैं, पर कुछ समय के बाद हमारा हम ढीले हो जाते हैं, हमें वो इंटरेस्ट नहीं आता, वो टेस्ट नहीं आता। तो उन्होंने एक बहुत सुंदर बात कहा, उन्होंने कहा बिकॉज यू आर नॉट चैंटिंग टू प्लीज कृष्णा, यू आर चैंटिंग टू सॉल्व योर प्रॉब्लम्स, है ना। उन्होंने कहा कि हमारा सिर्फ एकमात्र वो कह रहे हैं, ही टोल्ड वेरी नाइसली, टोल्ड बिकॉज इक्वेशन वॉज रॉन्ग फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग, दैट यू आर चैंटिंग नॉट टू द प्लीज नॉट फॉर द प्लेजर ऑफ द लॉर्ड, बट यू आर चैंटिंग फॉर सॉल्विंग योर प्रॉब्लम्स बिकॉज यू आर सफरिंग फ्रॉम समथिंग। सो ही वॉज सेलिंग कि हमारे को स्टार्टिंग से ही हमारे को क्लियर होना चाहिए, हम अपनी प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए नहीं कर रहे जपा, हमारी प्रॉब्लम ऑटोमेटिकली सॉल्व हो जाएंगी, लेकिन हम जपा कर रहे हैं किस लिए, भगवान के प्रसन्नता के लिए। एक एक डिवोटी बड़ा सुंदर बताते थे, इट्स नॉट
our chanting that pleases Krishna. Because Prabhupada said that 16 rounds of chanting will please Krishna. तो जब जो हमारे को गुरु के इंस्ट्रक्शन देते हैं उससे भगवान प्रसन्न होते हैं. जैसे कई लोगों का ऐसा टेंडेंसी आता है, वो कहते हैं कि हमें गुरु की आवश्यकता नहीं है, हमें 16 माला का जप करना है ना, और भगवान का नाम लेंगे तो हम भगवान के धाम चले जाएंगे. सेम एग्जाम्पल हमारे साथ डॉक्टर के साथ होता है कई बार. एक बार कई पेशेंट आते हैं हमारे पास, तो जैसे उनको कुछ खांसी जुकाम होता है तो हमने कुछ मेडिसिन लिख के दिया, तो 6 महीने के बाद उनको दोबारा खांसी जुकाम होता है. तो वो क्या करते हैं, सेम मेडिसिन जो है वो रिपीट करते हैं और रिपीट करते हैं, फिर वो ठीक नहीं होते 3-4 दिन 5 दिन तक, फिर दोबारा हमारे पास आते हैं. तो फिर मैं वही मेडिसिन लिख के देता हूँ तो वो ठीक हो जाते हैं. तो फिर कहते हैं कि हमने भी यही मेडिसिन लिया था लेकिन हम ठीक नहीं हुए, और आपने लिखा है हम फिर इससे ठीक हो गए, ये सेम मेडिसिन से कैसे, ऐसा कैसे हो सकता है. तो सेम चीज है कि अगर जब जब हमारे को कोई भी चीज इंस्ट्रक्शन के थ्रू मिलती है, गुरु के थ्रू मिलती है या डॉक्टर के थ्रू मिलती है इनडायरेक्टली, तो वो वही काम करेगी. तो बिना प्रिस्क्रिप्शन के वही मेडिसिन ही काम नहीं करेगी. तो जब हमें किसी ने प्रिस्क्राइब किया है, तो हमें श्रील प्रभुपाद ने प्रिस्क्राइब किया है, हमारे आचार्य गणों ने प्रिस्क्राइब किया है, दैट 16 राउंड्स ऑफ चैंटिंग हरे कृष्ण महामंत्र विल प्लीज कृष्णा, तो इट विल प्लीज कृष्णा, है ना. हम बोलते हैं कि हम भगवान के धाम जा सकते हैं हम भगवान के नामों का जप करके, बट श्रील प्रभुपाद टोल्ड दैट इफ यू आर चैंटिंग 16 राउंड्स ऑफ हरे कृष्ण महामंत्र एंड फॉलोइंग 4 रेगुलेटरी प्रिंसिपल्स, यू विल कृष्णा विल टेक यू बैक टू गॉड इट, बिकॉज प्रभुपाद हैज टेल्ड दैट कृष्णा विल हैव टू टेक इट. Otherwise, Krishna may not take it, take us. If you are chanting, even we are chanting everything, but because Prabhupada has said, Krishna has to fulfill. Because Krishna always fulfills the pleasure, the desire of his pure devotee. So we should be very stuck to Srila Prabhupada. कि हमें बहुत प्रभुपाद से अपना close रहना चाहिए, अपने परंपरा से, अपने गुरुजनों से, जो हमारे वर्तमान आचार्य वृंद हैं, उनसे close रहना चाहिए कि they can take us. We have to follow their instructions. So next इसके अंदर आता है कि किस तरह, जो मैंने आपको बताया एक अशुद्ध दर्शन था, एक अशुद्ध आहार था, है ना. हमारा आहार बहुत डिपेंड करता है हमारे एक्शन, एक्ट करता है हमारे चैंडिंग के ऊपर, तो इट शुड बी टेकन केयर ऑफ. देन अशुद्ध श्रवण, श्रवण है ना, फ्रॉम ईयर्स ऑल्सो समटाइम्स, मोस्ट ऑफ द टाइम नाउ डेज वी हैव टू हियर वेरी बैड थिंग्स. लाइक मैं जॉब पे जाता हूँ तो वहाँ पे लोग देखता हूँ मैं, सारे जो स्टाफ हैं, डॉक्टर्स भी हैं, नर्सिस हैं, हाउसकीपिंग स्टाफ है, दे स्पीक वेरी अब्यूजिव वर्ड्स, दे आर नॉट वेरी रिस्पेक्टफुल टू एनी बडी. नाउ डेज दे आर नॉट इवन रिस्पेक्टफुल टू द सीनियर्स ऑल्सो. सो टाइम इज चेंजिंग, कलयुग इज इन्फ्लुएंसिंग एवरी वन. सो देखते हैं हम कैसे गंदे गंदे वर्ड सुनने पड़ते हैं, हमारे को बड़ा कुछ करना पड़ता है. अभी आपको ऐसा लग रहा होगा कि मैं आपको सिर्फ प्रॉब्लम बता रहा हूँ कि क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं, बट वी हैव ए सोल्यूशन ऑल्सो, विल स्पीक अबाउट इन आफ्टर इन फ्यू मिनट्स. सो अकॉर्डिंगली जैसे हम गलत सुनते हैं, गलत देखते हैं, गलत खाते हैं, तो उसका वो सारा एक्शन कहाँ पे आता है, हमारे एक्शन पे आता है. तो समटाइम्स ऐसा होता है कि जो चीज़ हम सुनते हैं या देखते हैं वो हमारे बिहेवियर में आने लगता है. जैसे मैंने आपको बताया कि अगर हमारे मन में कुछ ऐसा चल रहा है तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को कैच करके हमारे डायरेक्ट स्मार्टफोन में दिखाना शुरू कर देता है ना. अगर हल्का सा आप कुछ एक आपने सर्च कर लिया एक बार कि मेरे को मोबाइल लेना है या कुछ ऐसी चीज लेनी है, तो हर हर उसके ऊपर वो आपको वही दिखेगा, वही दिखेगा, है ना. तो इसलिए कि हर चीज बहुत हमारे उस पर एक्ट करती है, तुम्हारे एक्शन में भी आएगा बाद में. अगर अगर सुनते रहेंगे वो माइंड में रहेगा. जैसे अजामिल ने क्या किया, सबसे पहले उसने वो अशुद्ध दर्शन किया, वो संस्कार छप गया, फिर उसने उसके बारे में सोचना शुरू हो गया, हाउ टू अचीव दिस गर्ल, हाउ टू अचीव दिस लेडी, अब मुझे भी ऐसा ही करना है. उसने उसके ऊपर मनन किया एंड आफ्टरवर्ड्स इट केम इन टू हिज एक्शन ऑल्सो, है ना. उसने उसके बाद उसके और उसको कंप्लीट करने के लिए, उसके साथ रहने के लिए उसने जो करना था किया. उसने अपने वाइफ को घर से निकाला, माता पिता को घर से बाहर निकाला, व्हाटएवर ही, चोरी करना शुरू किया. तो इस तरह हम देखते हैं कि एक छोटी सी जो मिस्टेक था स्टार्टिंग में, हाउ इट लेड टू ए वेरी बिग थिंग. सो इस तरह से माया अटैक करता है. बाद में हम देखते हैं कि अजामिल को फिर भगवान ने रक्षा किया विष्णु दूतों के द्वारा. 4 विष्णु दूत आए, उन्होंने उनका रक्षा किया, फिर उनका संवाद हुआ तो उनको बचाया. अब नेक्स्ट पॉइंट आता है दैट अजामिल वाज गिवन सेकंड चांस. सो वी आर आल्सो, एटलीस्ट मी आल्सो, वी हैव बीन गिवन सेकंड चांस, है ना. हम भी एक अलग तरह की इंद्रदित्य का लाइफ जी रहे थे, लेकिन भगवान ने हमारे को चांस दिया, सेकंड चांस दिया जब उनको छोड़ा. इसमें जैसे दो चीजें बताते हैं, जैसे एक होता है
क्या बोलते हैं उसको, पछतावा बोलते हैं, पछतावा और पश्चाताप, है ना। जैसे एक हमने कुछ गलत काम किया है, जैसे अजामिल थे, उन्होंने कुछ गलत काम किया, तो वो इसके अंदर आता है किस तरह से वो पछता रहे हैं। ठीक है, पछताना कि मैंने गलत किया, मेरे से गलत हुआ, ये एक अच्छी असली चीज, अच्छा चीज नहीं है। जब अच्छा चीज क्या है, जब हम उसको ठीक करने का प्रयास करते हैं। तो अजामिल ने पहले पहले इसके अंदर देखोगे, पहले अजामिल ने क्या किया, सारा एक्सेप्ट किया कि हे भगवान, मैंने कितना बड़ा गलत किया, मैंने अपने सुंदर पत्नी को, अच्छी पत्नी को, पवित्र पत्नी को बाहर निकाला, उसके ऊपर गलत काम किया उसके साथ, और फिर माता पिता को बाहर निकाला। पहले उन्होंने अपने आप को बहुत ज्यादा कोसा, अपने आप को, अपने पछतावा किया। लेकिन सिर्फ पछतावा करने से कुछ नहीं होता। आजकल हमारे हम देखते हैं लोग जो हैं इस चीज को मान लेते हैं कि हमने मिस्टेक किया, लेकिन आगे कुछ नहीं करते। हमारे हॉस्पिटल में कुछ पेशेंट्स आते हैं, अल्कोहलिक्स होते हैं, तो हम जब उनसे कुछ बात करते हैं तो क्या बोलते हैं, मैं शराब पीता हूँ, मैं रोज शराब पीता हूँ, मैं मानता हूँ, देखो मैंने झूठ नहीं बोला आपसे। उनको लगता है कि ये, लेकिन अगली बार आता है तो फिर वो ऐसे ही बोलता है, मैंने फिर झूठ पी, फिर शराब पिया। तो ये असली अटोनमेंट नहीं है। असली रिपेंटेंस क्या है, असली रिपेंटेंस क्या है कि जब हम उस चीज को दोबारा ना करें, उसको सुधारने का प्रयास करें। तो अजामिल ने क्या किया, सबसे पहले क्या किया उन्होंने, अजामिल ने पहले उन्होंने अपने आप को कोसा कि देखो मैंने क्या किया, हाय मैंने क्या किया। अगर आप इसके अंदर श्लोक पढ़ेंगे, बहुत सुंदर श्लोकों में बता रहे हैं, 4-5 श्लोकों में, कि किस तरह से उन्होंने इस चीज को सारा बताते हैं किया। लेकिन बाद में क्या किया उन्होंने, उसको रिपेंटेंस किया उन्होंने। बाद में क्या किया, वो हरिद्वार गए, हरिद्वार गए। कुछ समय पहले हम हरिद्वार में थे, जब हमारा एक क्लास होना था, तो उससे पहले 1-2 हफ्ते पहले हम हरिद्वार में गए थे। तो वहां पे हरिद्वार गए, वहां पे हरिद्वार में क्या किया उन्होंने, विष्णु टेम्पल में, एक विष्णु मंदिर थे वहां पे शरण लिया, और वहां पे अपने जीवन को सुधारने के लिए दोबारा से उन्होंने अपना चैंटिंग करना शुरू किया, और जो किया, और अल्टीमेटली लास्ट में उन्होंने, बाद में उनको भगवान के विष्णु दूत आए और उनको विमान में भगवान के धाम लेके गए। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि कई बार हमारे से मिस्टेक हो जाता है, तो हमें ये नहीं सोचना है, जैसे भगवद गीता में भगवान क्या कहते हैं, अपि ते सुदाचारो वाला जो श्लोक आता है, उसमें कहते हैं, इवन वन इफ कमिट्स एन इन अबोमिनेबल सिनफुल एक्ट, बट स्टिल इफ इज कंटिन्यूइंग इन डिवोशनल सर्विस, ही शुड बी कंसिडर्ड एज सेंट। तो कई बार हमारे साथ भी, हम भौतिक संसार में हैं, हमारे बहुत सारे अंदर संस्कार ऐसे हैं, हमारे बहुत सारे ऐसे अनर्थ हैं जो हमारे को गलत तरफ ले जाते हैं। ऐसा होता है, सबके साथ होता है, कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जिसके ऐसा ना हो। लेकिन हमें मेन इंपॉर्टेंट क्या है कि वो शुड कंटिन्यू विद द डिवोशनल सर्विस, दैट विल क्लियर ऑफ। एंड सेकेंड चीज है उसके अंदर, हमें रिपेंटेंस करना चाहिए। रिपेंटेंस का मतलब है वी शुड नॉट ट्राई टू रिपीट दैट सेम इन फ्यूचर, है ना। उससे हमें शिक्षा लेना चाहिए, दैट इन इंग्लिश वी से वी कैन लूज द बैटल बट वी शुड नॉट लूज अ लेसन। तो इस तरह से हम देखते हैं कि जो अजामिल का जो कथा है, वो हमारे को सब सब चीजें बताता है कि किस तरह से उनका क्या, उन्होंने मिस्टेक किया है। कई बार वो लोग बोलते हैं कि वे ब्राह्मण थे, वो कैसे उन्होंने ऐसा कर दिया, है ना। लेकिन हमें ये समझना चाहिए कि जो कृष्णा कॉन्शियस में जब हम आते हैं, तो हमें समझना है ये इट्स वेरी डेंजरस पाथ, इन विच सेंस कि इट इज वेरी दैट द पाथ इज वेरी फ्रेजाइल, यू कैन से नॉट फ्रेजाइल, यू कैन से, बट वी हैव टू बी वेरी केयरफुल। इट इज टोल्ड दैट इट्स लाइक वॉकिंग ऑन एन एज ऑफ द स्वॉर्ड, सो एवरीथिंग वी शुड बी वेरी क्लियर, वेरी वेरी अटेंटिव, वेरी केयरफुल। प्रभुपाद जब जाते थे किसी बड़े बड़े घरों के अंदर, जाते थे लाइव मेंबर्स के घर में जाते थे, वहां पे प्रसाद ग्रहण करने या इन्विटेशन पे, तो प्रभुपाद गेट पे आके प्रिपेयर भगवान से प्रार्थना करते थे कि हे कृष्ण, सेव मी योर फ्रॉम योर माया, सेव मी फ्रॉम योर एक्सटर्नल एनर्जी, है ना। यहाँ पे इतना सारा ओपुलेंस है, मुझे बचाओ, मुझे बचाओ। तो हम लोग कहाँ के हैं, है ना। तो हमें भी हमेशा भगवान से प्रार्थना करना चाहिए कि भगवान हमें रक्षा करें, क्योंकि ये सारा ज्ञान जो है, ये काम तभी आएगा जब तक ये एक्शन में नहीं आएगा। जब एक्शन में आएगा तो ये, तो इसके लिए हमें क्या करना है। अभी हमने सारी प्रॉब्लम सुन लिया कि अशुद्ध दर्शन है, अशुद्ध आहार है, हम खाना पड़ता है, हमारे कई बार कई चीजें ऐसी होती हैं जो हमारे को अशुद्ध लेना पड़ता है। अब हम क्या कर सकते हैं, है ना, कि ऐसा ना हो। तो हमारे को उसके लिए क्या करना है, हमारे को अपना, वी शुड ट्राई। कई डिवोटीज बताते हैं, दे हैव एक्सपीरियंस दैट व्हेनेवर यू वांट टू लीव फॉर योर जॉब्स एंड आउटसाइड, वी शुड कंप्लीट आवर 16 राउंड्स, दैट विल गिव अस प्रोटेक्शन। तो जब 16 माला करके घर से बाहर निकलते हैं, और कुछ शाम को आके या दिन में कभी पुस्तकों का पढ़ते हैं, या श्रवण करते हैं भगवान के नामों का, या भगवान के बारे में श्रवण करते हैं, हरि कथा सुनते हैं, तो वो हमारे को बहुत हेल्प करता है। तो ये सॉल्यूशन है। तो इस तरह हम देखते हैं कि अजामिल कथा से हम देखते हैं किस प्रकार से सेंस ग्रेटिफिकेशन का देखना, सिर्फ वो हमारे को सेंस ग्रेटिफिकेशन की तरफ लेके जाता है, और सेंस ग्रेटिफिकेशन की वजह से हमारे को पाप करना पड़ता है, और किस तरह एक पाप जो है आगे और पापों को बढ़ाता है, कि हमें और पाप करने की वो देता है,
कभी और पाप करने पड़ते हैं उसके बाद आके, और उसके बाद फिर हम किस तरह से हमारे जो संस्कार हैं, जो पहले छपे हुए संस्कार हैं, किस तरह से वो हमारे को, जैसे अजामिल के उसमें थे कि किस तरह से उन्होंने उस संस्कार ने उनको अपने पुत्र का नाम नारायण रखा, नारायण रखा, और बाद में उन्होंने नारायण से इतना अटैचमेंट हो गया है ना, भगवान के नाम से, अपने पुत्र से अटैचमेंट था, लेकिन वो नाम, नाम ने उनकी रक्षा किया, पुत्र के नाम के रूप में भी भगवान ने, इनडायरेक्ट वे में भी उन्होंने जब नाम लिया था फिर भी भगवान ने उनका रक्षा किया। तो इस तरह हम देखते हैं कि भगवान के नाम की महिमा है, कि अगर इसको इनअटेंटिवली अनकॉन्शियसली भी लिया जाता है तो कितना इफेक्ट कर सकता है। तो वाई इफ वी आर चैंटिंग अटेंटिवली दैट इज सोल्यूशन फॉर ऑल प्रॉब्लम्स। आवर स्पिरिचुअल मास्टर हिज होलीनेस गोपाल कृष्ण गोस्वामी महाराज सेज दैट अटेंट इन अटेंटिव चैंटिंग इज द रूट कॉज ऑफ ऑल प्रॉब्लम्स, एंड अटेंटिव चैंटिंग इज द सोल्यूशन टू ऑल प्रॉब्लम्स, मेटीरियल और स्पिरिचुअल। तो किस तरह हम देखते हैं कि इस तरह, इस जैसे आप प्रभु जी लोग, आप लोग यहाँ पे इस फोरम में आप ये करते हैं कि सब लोग सुबह जपा करते हैं, मैं भी पहले आज आया करता था, एंड आई विल नाउ ट्राई अगेन टू ज्वाइन यू ऑल। तो बहुत अच्छा ये प्लेटफॉर्म है कि सब लोग सुबह उठ के डिवोटीज के साथ बैठ के वर्चुअल प्लेटफॉर्म पे, जो मंदिर नहीं जा सकते उस पे भगवान के नामों का जप कर सकते हैं, और जो प्रभुपाद जी ने जो हमारे को ये रास्ता दिया है इसको हम पूरा कर सकते हैं। तो आई थिंक वी आर ऑन टाइम, सो थैंक यू वेरी मच, दिस वॉज वॉट आई वॉन्टेड टू स्पीक। एक्चुअली बहुत मुश्किल है पूरे पास टाइम को एक उसमें लेके आना, थोड़ा मुश्किल लगा मुझे काफी। अजामिल का पूरा पास टाइम बहुत बड़ा है एक्चुअली, 2 चैप्टर्स है, हम अपनी क्लास में, स्टडी क्लास में इसको ले रहे थे, हमने प्रॉपर रीडिंग की तरह प्रॉपर बुक्स को इसको पूरा रीड किया स्टडी क्लास में। तो इट टुक अस 2-3 मंथ्स एक्चुअली टू कम्प्लीट दिस अजामिल पास टाइम्स, वीक ऑन वीकली बेसिस डेफिनेटली। सो तो अभी हम देखते हैं कि अजामिल के केस में वी हैव टू बी वेरी, बीइंग ए साधक वी हैव टू बी वेरी कॉशियस, वेरी केयरफुल है ना, इन आवर एक्शन, व्हाट वी सी, व्हाट वी ईट, एंड व्हाट वी वियर, व्हाट वी हियर, एंड वी हैव टू बी ऑलवेज इन डिवोटीज एसोसिएशन, वी शुड रीड प्रभुपाद बुक्स, वी शुड हियर अबाउट फ्रॉम प्रभुपाद एंड प्रभुपाद रियल फॉलोअर्स, सो दैट वी कैन कीप आवर सेल्स अलाइंट इन कृष्णा कॉन्शियसनेस एंड अकॉर्डिंग टू अवर गुरु परंपरा। थैंक यू वेरी मच, हरे कृष्ण, प्लीज फॉरगिव मी बिकॉज माई इंग्लिश इज नॉट वेरी गुड, बिकॉज प्रेजेंटली आई एम नॉट स्पीकिंग वेरी फ्लुएंटली फ्रिक्वेंटली अबाउट, स्पेशली इन प्रीचिंग, सो आई आस्क फॉरगिवनेस फॉर द सेम, एंड प्लीज फॉरगिव मी इफ आई हैव कंफ्यूज यू और टोल्ड सम थिंग्स विच आर नॉट इन अलाइन, एंड श्री गौर प्रभु इज हेयर एंड दे आर माई सीनियर्स, दे हैव टॉट मी, दे हैव गाइडेड मी, दे आर स्टिल गाइडिंग मी, सो थैंक यू। ऑल ग्लोरी टू श्रील प्रभुपाद, श्रील प्रभुपाद की जय। हरे कृष्णा प्रभु जी, दंडवत प्रणाम। थैंक हरे कृष्ण, यू वेरी मच प्रभु जी, थैंक यू, वेरी इंस्पायरिंग, एनलाइवनिंग काइंड ऑफ, इट इज गोइंग टू क्रिएट सीरियसनेस, सिंसियरिटी विच यू ऑल्सो हैव, सो ओनली द डिवोटी हु हैज सिंसियरिटी एंड सीरियसनेस कैन बेस्टो दोज क्वालिटीज टू अदर डिवोटी, सो वी आर वेरी ग्रेटफुल टू यू प्रभु जी, एंड द टॉपिक यू टॉक वॉज ऑल्सो very relevant. Yes, otherwise it is very, very important to open the floor for any comments or questions they have. अजामिल कथा इज जस्ट स्टोरी, देयर इज नो फिलोसफी एज सच, देयर आर ओनली फ्यू पॉइंट्स व्हिच वी कुड गेट टू कीप इन आवर लाइव्स। हरे कृष्ण भाई, दंड प्रणाम। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू वेरी मच फॉर सच अ नाइस अंडरस्टैंडिंग व्हिच यू गिवन टू अस प्रभु। जस्ट आई वांट टू आस्क प्रभु, एक बात पूछनी थी आपसे कि अजामिल ने तो अनजाने में उनका नाम लिया था, भगवान ने उनकी हेल्प की थी। हम तो फिर रोज क्राई करते हैं, हम लोग रोज भगवान का नाम लेते हैं, तो हमारी हेल्प क्यों नहीं होती, हमारी प्रोग्रेस क्यों नहीं होती इतनी अच्छी जितनी उसने बिना अनजाने में नाम लेके भी उसकी हो गई है। हम लोग तो रोज मतलब जैसे प्रभुपाद ने बताया, हमारे सीनियर्स ने बताया कि चैंटिंग करना हम लोग कर रहे हैं, हम लोग रोज करते हैं, फिर भी हमारी इतनी ग्रोथ और प्रोग्रेस क्यों नहीं होती है प्रभु? इसमें बस 2 चीजें आती हैं, एक तो हमारा सरेंडर उतना नहीं है जैसे
सरेंडर उतना नहीं है एंड वी आर नॉट कंसिडरिंग आवर सेल्फ वेरी हेल्पलेस. हमें ऐसा लगता है कि कुछ चीजें हम सॉल्व कर सकते हैं, कुछ चीजें हमारे हाथ में हैं. जब हम द्रौपदी का एग्जाम्पल देखते हैं, द्रौपदी भगवान का जो सरेंडर का एग्जाम्पल है, दैट इज द्रौपदी, द्रौपदी द्रौपदी महारानी. और अजामिल ने भी सरेंडर किया बाद में, व्हेन ही अंडरस्टूड एवरीथिंग, ही सरेंडर एवरीथिंग. एक्चुअली हमारा थोड़ा सा एक प्रॉब्लम क्या रहता है कि थोड़ा सा हम पूरा सरेंडर नहीं कर पाते हैं. क्योंकि सरेंडर क्यों नहीं कर पाते हैं, बिकॉज वी आर नॉट कंसिडरिंग आवर सेल्फ हेल्पलेस. हेल्पलेस तो हमें उस हेल्पलेस कंडीशन में आना होगा कि हम कोई हमारा कोई और सोल्यूशन नहीं है, कोई हमारा तुम बिना के आछे अमार जो एक भजन में आता है कि हमें ऐसा ये बोलते हैं गाते हैं हमारे अंदर से. जब जब आएगा ये कि हम कोई हमारा नहीं है, कोई हमारे कोई सॉल्व नहीं कर सकता, सब कुछ भगवान ही कर सकते हैं, वो सरेंडर हमारा भी नहीं है. हम अभी आंखें बंद करेंगे, अभी हमारे को अब लगता है कि हमारी कोई हेल्प करने के लिए, हम कभी भी ये नहीं बोल सकते हम अपने किसी को रिलेटिव को बुलाएंगे या किसी को बुलाएंगे. हमारे मन में ये नहीं आएगा कभी भी कि हम कृष्ण को बुलाएं. हम बहुत छोटे से थे, छोटे मतलब बिल्कुल नए नए थे, तो हम मॉस्को में थे, तो वहां पे छोटे से बच्चा था, मुझे अभी तक भूलता नहीं वो बात, वो छोटी सी लड़की थी, उसका नाम कृतिका था शायद, मुझे याद है. तो उसकी मदर उसको बता रही थी, उसी से मैं इंस्पायर हुआ था एक्चुअली कृष्णा कॉन्शियसनेस में. तो उसने मदर उसको बोल रही थी, वो बोली थी मम्मा मम्मा, है ना. तो उसकी मदर को समझा रही थी, वहां पे कोई भी नहीं था, वहां पे मदर समझा रही थी. वो कह रही थी बेटे मम्मा मम्मा मत बोलो, रशियन में बोल रही थी, आप कृष्णा कृष्णा बोलो. मम्मा पापा हर जगह पे नहीं आ सकते, कृष्णा हर जगह आ सकते हैं, है ना. तो वो बहुत इंस्पिरेशन था हमारे लिए. मैं बिल्कुल बहुत इंस्पायर हुआ था कि ऐसे रशियन बच्चों को सिखा रहे हैं, तो हम ऐसा कब होंगे, है ना. तो हमारे अंदर भी वो हेल्पलेस स्टेट नहीं है, हमारे पास वो कंप्लीट सरेंडर नहीं है. वो सरेंडर आएगा आहिस्ता आहिस्ता, जैसे हम प्रयास कर रहे हैं वो सरेंडर आएगा. एंड इट शुड वी शुड वी हैव टू सरेंडर टिल एटलीस्ट टिल अवर व्हेन वी लीव अवर बॉडी. जब हम अपने शरीर छोड़ने के समय आएंगे, वो बहुत एक हेल्पलेस कंडीशन होता है. अजामिल का भी वो जो कंडीशन था, बहुत हेल्पलेस था उस समय. उनको लग रहा था कि मेरा क्या होगा, कि कैसे मुझे यहाँ से वो निकालने का प्रयास करेंगे, मुझे वो खींच के ले जाएंगे, मैंने पाप किए हैं, कैसे. वो डर गए थे एकदम एक्चुअली, ही वॉज वेरी हेल्पलेस. तो वो हेल्पलेस स्टेट हमारा हो सकता है हमारे लिविंग में आए, या हो सकता है हमारा शरीर छोड़ने पर आए. अगर शरीर छोड़ने पर भी आ जाता है तो बहुत अच्छा स्टेट है वो एक्चुअली, है ना. तो हम उसके लिए प्रिपेयर कर रहे हैं. और सेकंड चीज है जो हमारे अनर्थाज हैं, अनर्थाज हैं जो हमारे को तंग करते हैं, जो हमारे को आगे बढ़ने नहीं देते हैं. हमारे अंदर जो इच्छा है इंजॉय करने की, काम की जो इच्छा है, कई व्यक्ति सोचते हैं, कई डिवोटीज बताते हैं हमारे को, सीनियर डिवोटी बताते हैं कि काम की इच्छा जो है वो सिर्फ ऑपोजिट सेक्स वाला इच्छा नहीं होता. काम का इच्छा मतलब व्हेनेवर वी वांट टू एंजॉय विदाउट कृष्णा एनीथिंग, इवन वी वांट टू ईट जलेबी, और अगर हम भगवान को बिना ऑफर किए खाना चाहते हैं वो, तो वो क्या है, वो काम है, वो लस्ट है ना. लेकिन सेम चीज अगर भगवान को ऑफर में खाते हैं, दैट इज कैन बी कंसीडर्ड लव और प्रसादम, है ना. तो इस तरह से हमें देखना है कि हमारे जो अनर्थ हैं, दे पुल अस, एक्चुअली दे पुल अस बैक, है ना. जैसे बोलते हैं हम एक कदम आगे चलते हैं, दो कदम पीछे चलते हैं, एकदम शराबी की तरह हम एक्चुअली, एक कदम आगे दो कदम पीछे, एक कदम आगे दो कदम आगे तीन कदम पीछे. तो इस तरह से हम वहीं पे रहते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम. एंड सेकेंड चीज जो है, हमारे को एक डिवोटी बताते हैं, वो बताते हैं कि वैष्णव निंदा, हम वैष्णव के बारे में चर्चा करते हैं, वो हमारा बहुत बहुत नुकसान करता है एक्चुअली. वो हमारे को आगे नहीं बढ़ने देता. वो सबसे बड़ा एक ऐसा पॉइंट है जिसमें हमें चर्चा भी नहीं करना चाहिए किसी के बारे में. जिस चर्चा आपको अगर कुछ लगता भी है, कुछ देखते भी हैं, वो शुड गिव फीडबैक टू द सीनियर्स और द अथॉरिटी इनफ. तो ये दो तीन चीजें हैं जो मैं ऐसे कंटेम्पलेट कर पा रहा हूँ. एक तो हमारा पूरा सरेंडर नहीं है, हम हेल्पलेस नहीं है एक बच्चे की तरह. इनिशियली ऐसा कैसे था, जब हम मुझे याद है, जब मैं 16 जो शुरू में एक दो माला करता था, मैं दो माला ऐसे ही करता था कि मेरे को रोना आता था, आंखों से टीयर्स आते थे. अरे अभी मैं करता हूँ, मेरे को वो नहीं आते. क्यों नहीं आते, क्योंकि उस समय आई वॉज कंसिडरिंग माई हेल्पलेस, भगवान मुझे बचाओ, मैं फंस गया हूँ, मुझे निकालो यहाँ से. एंड दैट स्टेट इज नॉट कमिंग नाउ, बिकॉज वी आर थिंकिंग कि हम कुछ चीजें कर सकते हैं, हमारे सब कुछ है हमारे पास, मैं ये इससे सॉल्व कर सकता हूँ, इसे सॉल्व कर सकता हूँ. तो वेन एवर प्रॉपर क्या कहते हैं कि हमें एक हेल्पलेस चाइल्ड की तरह, यू क्राइज फॉर मदर हरा, हमें ऐसा होना होगा. तो हम वो अभी उस स्टेज पे नहीं है, हमारा सरेंडर पूरा नहीं है, हमारा अनर्थ निवृत्ति नहीं हुआ है. जो भजन भजन क्रिया से जाएगा, जो हम चैनिंग करते रहेंगे, अनर्थ निवृत्ति होता जाएगा, तो उससे आगे सारी चीजें आगे आगे आएंगी. जैसे स्टेप वाइज हम रूप गोस्वामी बताते हैं, स्टेप वाइज अनर्थ निवृत्ति है, उसके बाद फिर हमारा निष्ठा आएगा, फिर आसक्ति आएगा, फिर प्रेम भाव प्रेम तक पूरा सारा स्टेजेस आएंगे. तो इट विल कम डेफिनेटली, बट वी शुड कीप गोइंग ऑन, है ना. एक डिवोटी बड़ा सा बोलते हैं, द शो मस्ट गो ऑन, वॉट एवर मे हैपन, शो मस्ट गो ऑन. हमारी लाइफ में बहुत ऊपर नीचे आएगा, जॉब में आएगा, फैमिली पर्सनल लाइफ में आएगा, बट शो मस्ट गो ऑन, सो वी हैव टू जस्ट गो ऑन. एक प्रभु जी बताते हैं कि अगर हमें अपने माता पिता की
जो प्रॉपर्टी है उसको लेना है, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा? तो कम से कम क्या करना पड़ेगा, हम कम से कम हमें जिंदा रहना होगा, है ना? कम से कम क्या क्वालिफिकेशन है, जिंदा रहना होगा, अपने आप ऑटोमेटिकली आ जाएगी। तो हमें बस भक्ति में टिके रहना है, हमें टिके रहना है, लगे रहना है ना? प्रभुपाद ये चाहते थे, हमारे गुरुजन ये चाहते हैं कि हम बस लगे रहें, लगे रहें, तो किसी ना किसी दिन टिके रहेंगे तो सब कुछ हो जाएगा। जैसे मेरे जैसा व्यक्ति देखो, प्रभु जी बोलते हैं 20 साल से कुछ नहीं कर रहा, एक जगह टिका है, हिला ही नहीं आगे। जैसे प्रभु जी ने मुझे छोड़ा था वैसे ही हूँ, बिल्कुल वैसे ही माला होती है, कुछ ऐसा नहीं है। तो जस्ट स्टेइंग इन वन प्लेस एटलीस्ट, कोई बात नहीं, कभी ना कभी किसी भक्तों की कृपा हो जाएगी, हमारे को खींच के ले जाएंगे आगे, प्रभुपाद हमारे को खींच के ले जाएंगे आगे, हमारे गुरुजन हमारे खींच के ले जाएंगे। तो वी जस्ट ट्राई टू फॉलो द इंस्ट्रक्शन व्हाट आर गिवन टू अस एंड चैंट एंड अवॉइड वैष्णव अपराध एंड ट्राई टू सरेंडर एंड ट्राई टू कंसिडर अस आवर सेल्फ हेल्पलेस, दैट इज द मेन थिंग। आई नो दिस मच ओनली, थैंक यू। थैंक यू ब्रो। नहीं थैंक यू ब्रो, सही। सबसे बड़ी सी बात ये लगी कि मतलब हमें अनर्थ करके जैसे हमें दोबारा नहीं करना रिपीट, जैसे एक बार किसी को देखा तो मुड़ के दोबारा नहीं देखना है। वो भी अच्छा लगा बहुत बात आपकी, कि हम लोग जैसे कुछ अच्छा लगता है कोई, जैसे कोई अपोजिट सेक्स वो जा रहा है तो हम बार बार मुड़ के देखते हैं, वो आपने कहा कि नहीं करना है। मतलब पहली बार का तो अनजाना है, दूसरी बार किया तो हम लोग जानबूझ के कर रहे, तीसरी बार तो फिर हमें आदत पड़ गई है तो हमें छोड़ना है। तो ये बात बहुत अच्छी थी। थैंक यू प्रभु। हरे कृष्ण। थैंक यू हरे कृष्ण। प्रभु जी। हरे कृष्ण प्रभु जी। धन्यवाद प्रणाम प्रभु यस माता जी। जी। जैसे आपने कहा वैष्णव अपराध, तो वैष्णव जैसे मान लीजिए जैसे हमारे घर में अगर काम कर रहे हैं हमारे सबॉर्डिनेट हैं और वो भी वैष्णव है, उसमें मतलब उनका काम में कुछ इम्परफेक्शंस लग रहे हैं, तो हम उनसे कह रहे हैं तो क्या वो भी वैष्णव अपराध होता है? तो माता जी, इसमें ना दो चीजें होता है। अगर आपको एक अथॉरिटी है, एक अथॉरिटी हो, आप जैसे आप बता रहे हो आपके सबॉर्डिनेट्स हैं या आप उनकी उनको गाइड करते हैं, तो वो आपको करेक्शन देना है, उसको करेक्शन देना है, और वो वैष्णव अपराध नहीं है डेफिनेटली। जैसे आप देखते हैं, एक जगह प्रभुपाद एक बैक टू वर्ल्ड में एक आर्टिकल था, उसमें प्रभुपाद लिख रहे हैं, इट इज अ ड्यूटी ऑफ द स्पिरिचुअल मास्टर टू द फाइंड फॉल्ट्स ऑफ द डिसाइपल, इट्स अ ड्यूटी, है ना? तो अगर हमारे अंडर कोई, जैसे हम भी एक स्टडी क्लास लेते हैं, कुछ डिवोटीज हमारे अंडर हैं, अगर वो गलती करते हैं हमारे को, वो वैष्णव अपराध नहीं है, वो हमारा अथॉरिटी, हमारा ड्यूटी है एक्चुअली। अगर नहीं करेंगे तो गलत है वो, एक्चुअली वी आर नॉट फॉलोइंग अवर रिस्पॉन्सिबिलिटी प्रॉपरली। तो हमें अगर कोई सबॉर्डिनेट है या कुछ ऐसे हैं, इसमें दो तरह की चीजें आती हैं। एक चीज तो ये है कि जो डिवोटीज आपके अंडर हैं डायरेक्टली, जिनको आप गाइड करते हो या जो आपसे गाइडेंस लेते हैं, उनको डायरेक्ट करेक्शन दे सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसमें आप डायरेक्ट डायरेक्शन दे सको, देना भी चाहिए, लेकिन दैट शुड बी इन ए वैष्णव वे। वैष्णव वे का मतलब क्या है कि हमें उनकी कृष्णा कॉन्शियसनेस को आगे बढ़ाने के लिए, उनको प्रोटेक्ट करने के लिए करना है। कई बार क्या होता है, कई बार क्या होता है क्षमा कीजिएगा, कई बार क्या होता है कि हम किसी को करेक्शन देते हैं, उसकी वजह से कृष्णा कॉन्शियसनेस छोड़ जाता है ना? हमने किसी को डांटा या कुछ ऐसा किया, वो कृष्णा कॉन्शियसनेस चला गया, दैट इज ए बिग ऑफेंस, दैट इज ऑफेंस। सो वी हैव टू डू एवरीथिंग इन ए वेरी कृष्णा कॉन्शियस वे, वी हैव टू करेक्ट हिम। और अगर कोई ऐसे डिवोटीज हैं जो आप देख रहे हैं कि वो आपके ग्रुप के नहीं है, आपके अंडर नहीं है, लेकिन वो भी आपके आप देख पा रहे हो, तो आप उनके कंसर्न अथॉरिटी को बता सकते हो, है ना, कि आपके जो मेंबर हैं, आपके जो ये डिवोटी हैं, वो थोड़ा ऐसा करे, तो आप उनको देख लीजिएगा, मैंने ऐसा नोट किया था, आप प्लीज उनको देख लीजिएगा कि वॉट एवर कैन बी डन फॉर हिज करेक्शन, ऐसा करना है। मुझे याद है हमारे एक बार हमारी क्लास के कुछ मेंबर्स थे, वो मायापुर में थे कुछ, उन्होंने कुछ ऐसा कुछ चीज ठीक नहीं किया होगा, तो वहां पे हमारे एक हमारे जो मेरे लीडर हैं, जो जिनको जिनके जो मेरे जो मुझे गाइड करते हैं, वो वहां पे थे। तो उन्होंने मुझे फोन करके बोला, वहां से फोन करके बोला, यहाँ पता नहीं आने के बाद बोला कि आपके मेंबर वहां पे ऐसे ऐसा कर रहे थे। तो उन्होंने डायरेक्ट डायरेक्शन नहीं दिया उनको वहां पे, क्योंकि उनको पता है कि हो सकता है कि वो उसको एक्सेप्ट करे ना करे, किस तरह एक्सेप्ट करे, है ना, उनकी अथॉरिटी नहीं है उसको। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने मुझे इन्फॉर्म किया, फिर मैंने उनसे पूछा फिर बाद में, माता जी ये क्या हो रहा था वहां पे, ऐसा ऐसा कुछ हुआ था क्या वहां पे, है ना? तो ये दिस इज द राइट वे। सो एज ए सीनियर, इफ यू आर फॉलोइंग, आप किसी को ठीक करने का प्रयास कर रहे हैं जो आपके अंडर गाइडेंस में है, तो उनको आप ठीक करना है, उसका आपका राइट है, बट देट शुड बी ऑल्सो डन इन ए वैष्णव वे। वैष्णव वे मीन्स वैष्णव वे का मतलब क्या है कि वो कृष्णा कॉन्शियस जाना नहीं चाहिए। मैंने अपने लाइफ का एक प्रिंसिपल बनाया हुआ है, मतलब माइंड में रहता है कि मेरी वजह से कृष्णा कॉन्शियस कोई आए ना आए या ना आए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन कोई जाना नहीं चाहिए मेरी वजह से। ऐसा अगर मेरी वजह से कोई चला गया तो आई शुड कंसिडर इट ए बिग थिंग फॉर मी, है ना? तो हमारी तरफ से कोई आए ना आए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम प्रचार कर रहे हैं, हमारे प्रचार से कोई एक भी वक्त आगे नहीं बना, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन हमारे को ये बोले कि राम राजा दास तुम्हारी वजह से मैं कृष्ण को छोड़ के जा रहा हूँ, दैट इज ए
very big thing there should not be there in our life. So that's there. Otherwise, sometimes another thing is there. अगर कोई ऐसा points होते हैं जैसे हम मंदिर में कोई problem होती है, हम कोई issues discuss करते हैं, उसके लिए इष्ट गोष्ठी बताई बनाई गई है. इष्ट गोष्ठी एक ऐसा एक platform है, भक्ति सिद्धांत महाराज ने इसको वो किया था कि जब कोई आप issue discuss करते हैं वहां पे आके उस इष्ट गोष्ठी में, तो उसका अपराध नहीं लगता है ना, बिकॉज इट दैट इज फॉर दैट प्लेस ओनली एक्चुअली, है ना. तो मगर इष्ट गोष्ठी होती है, कुछ ऐसी डिस्कशन होती है, ओपन फोरम रखते हैं अपने क्लास में, चलो आज हम बात करते हैं क्या क्या प्रॉब्लम है ना, तो उसमें वो वैष्णव अपराध नहीं है. इश्यू डिस्कस करने में प्रॉब्लम नहीं है. जैसे मंदिर में हमने कोई चीज देखा, अगर आपने उसको खुद किसी को बताना शुरू कर, देखो मंदिर में ये हो रहा है वो हो रहा है, देखो वो डिवोटी प्रेसिडेंट कैसे कर रहे हैं, वो वैष्णव अपराध है ना. अगर आपको ऐसा लगा कि कुछ चीजें ऐसी हैं, तो आप टेम्पल कमांडर को बोल रहे, प्रभु जी मैंने ये देखा ये ठीक नहीं है, आप प्लीज देख लीजिएगा इसको, बस अपना वहीं देखिए छोड़ दो वापस उसको, आपको वहीं तक काम था बस, तो दैट इज नॉट वैष्णव. सो वी शुड कंसिडर इट लाइक दैट, आपकी अथॉरिटी है, यू हैव टू डू दिस, है ना. जैसे बच्चा है, एक किसी ने पूछा था कि प्रभु जी बच्चे हमारे कृष्णा कॉन्शियस में बच्चे हैं हमारे, अब बच्चों को मारना नहीं है कि पिटाई डांस डांटेंगे नहीं तो कैसे होगा बताओ, हमें लगेगा कि वैष्णव अपराध है. बच्चे तो हमारे से एडवांस है एक्चुअली, हम तो 50-35-30 साल की उम्र में डिवोटी बने, वो तो बचपन से ही कृष्णा कॉन्शियस है, 2-3 साल से नरसिंह आरती कर रहे हैं, है ना, उनको हम कैसे डांटेंगे फिर तो हम कैसे, वो वैष्णव अपराध हो जाएगा. तो उन्होंने बोला कि नहीं, जब हम करेक्शन देते हैं वो हमारे अंडर है, तो उनको नहीं देंगे तो हमारी प्रॉब्लम है, तो हमारी मिस्टेक है, सो दिस इज अवर ड्यूटी एक्चुअली. तो इट इज ड्यूटी ऑफ द स्पिरिचुअल मास्टर, प्रभुपाद कहते हैं, टू फाइंड द फॉल्ट्स ऑफ द डिसाइपल. तो जो भी हमारे अंडर सबऑर्डिनेट्स हैं, तुम्हारा ड्यूटी है, तो उसमें कोई वैष्णव अपराध नहीं है. अच्छा मुझे एक और क्वेश्चन है, जैसे अभी आपने बोला, जस्ट नाउ यू स्पोक दैट इनअटेंटिव चैंटिंग इज द रूट कॉज ऑफ ऑल प्रॉब्लम्स, तो अगर चैंटिंग इनअटेंटिव हो रही है तो क्या उसको छोड़ दें? नो, आई नेवर टोल्ड दैट. ये देखो, जब भी हमारे को क्वेश्चन पूछता है कि हमारी ये प्रॉब्लम क्यों हो रही है ना, एक्चुअली में गोपाल कृष्ण महाराज से जो भी को प्रश्न पूछा जाता था, वो ये बोलते थे आप चैंटिंग अटेंटिव करो, चैंट यू राउंड अटेंटिवली, दैट दैट विल क्लियर एवरीथिंग. लेकिन छोड़ना नहीं है कभी भी हमारे को. जैसे हमने आपको क्या बोला कि जैसे मैं बताया, मैं 20 साल से प्रभु जी बोल रहे हैं, 20 साल से कृष्णा कॉन्शियसनेस में, पर कोई एक कुछ नहीं कर रहे, एक जगह पे भी है लेकिन है ना. तो टिके रहना है, क्योंकि देखो जो जैसे आप ड्रिल करते हैं ना, जब आप पानी निकालते हैं जमीन से, पानी निकालते हैं, तो शुरू शुरू में तो पानी नहीं आता, फिर बाद में पानी आता है, मिट्टी वाला आता है, कीचड़ वाला पानी आता है, फिर उसके बाद लाइट पानी आता है, और फिर लास्ट में वो प्योर वाटर आता है. जब तक हमें डीप तक जाते रहना, जब तक क्लियर वाटर आना शुरू हो जाए, वहीं तक ड्रिल किया जाता है ना उसको, है ना. उसका वो मेन पॉइंट, जब से क्लियर पानी आना शुरू, वो चेक करते हैं, वो हमने एक बार देखा है कि जैसे पानी निकालते हो, पानी चेक करते हैं बर्तन में निकाल के कि इसमें कितना मिट्टी है अभी, तो हमें और डीप जाना है, और डीप जाना है. तो ऐसा नहीं है, जैसे जैसे हम अंदर डिगिंग चलता रहना चाहिए, है ना. हमारा हाथ पैर मारेंगे तो, जैसे बोलते हैं ना कि अगर हेलीकॉप्टर स्काई में अगर खड़ा भी है एक जगह पे, तब भी उसका वो विंग मूव कर रहा होता है ना. तो टू मेंटेन आवर सेल्स वी हैव टू डू समथिंग. तो हमारे को अगर कृष्णा में लगे रहेंगे ऐसा ऐसा ऐसा, वी हैव टू गो डीप. अभी हम ऊपर हैं एक्चुअली, हम अभी सी की लेयर्स के ऊपर हैं, है ना, सी की जो ऊपर वेव्स उसके ऊपर है, इसलिए हमें कभी ऊपर लगता है बहुत अच्छा लग रहा है चैंटिंग, कभी लगता है कि कुछ नहीं हो रहा, कभी लगता है बहुत अच्छा हो रहा है, कभी लगता है कुछ नहीं हो रहा है ना. हम बहुत परेशान हो जाते हैं कि मेरा कल परसों अच्छा चैंटिंग अच्छी हुई थी, आज चैंटिंग अच्छा नहीं, क्योंकि अभी ऊपर है. हमारे को क्या बनना है, हमें डीप चले जाना है. जो सी के नीचे का जो सीन होता है वो बहुत अच्छा होता है एक्चुअली, है ना. हाँ, ऊपर से सी कितना भयानक लगता है. तो जैसे ही हमारे को, जैसे हम थोड़ा नीचे जाएंगे, जाते जाएंगे, फिर हमारे को कोई प्रॉब्लम नहीं होगा. देन वी विल बी अनकॉन्शियसली कॉम्पिटेंट, है ना. इसमें चार सिचुएशन आती है ना, मैं वो बहुत थोड़ा लंबा हो जाएगा. जैसे हम गाड़ी चलाते हैं ना, कोई कोई व्यक्ति गाड़ी चलाता है, तो शुरू शुरू में गाड़ी कैसे चलाते हैं हम देखते हैं गियर की तरफ, देखते हैं क्लच कहाँ दबाना है, आगे देखते हैं, पीछे देखते हैं, है ना, कोई बात ना कर रहे मेरे से, मैं अटेंटिव होना चाहिए, चलते हैं. लेकिन कुछ समय के बाद प्रैक्टिस करते करते क्या होता है, हम अनकॉन्शियसली कॉम्पिटेंट हो जाते हैं. हमें कोई फर्क नहीं पड़ता कोई क्या बात कर रहा है, कोई किसी ने क्या सॉन्ग लगा रखा है, पीछे वाला हॉर्न दे रहा है, अपने हाथ हमारा कहाँ जा रहा है, पैर हमारा कहाँ जा रहा है, तो हमें वहां तक पहुंचना है. तो अभी हम कहाँ से हैं, अभी हम कैसे हैं, अभी हम कैसी बातें कर रहे हैं, हमें ये नहीं करना, वो नहीं करना, वो नहीं करना. लेकिन जब आहिस्ता आहिस्ता जब आगे बढ़ते जाएंगे, ये हम अनकॉन्शियसली वैसे हो जाएंगे. जब हम स्टैंडिंग करेंगे वो अटेंटिव ही हुआ करेगी, जब हम सुनेंगे वो अटेंटिव ही हुआ करेगा, है ना. तो हमें वहां तक पहुंचना है, हमें अनकॉन्शियसली कॉम्पिटेंट पे पहुंचना है. अभी हम कॉन्शियसली इनकॉम्पिटेंट है, है ना. अभी हम इनकॉम्पिटेंट है, लेकिन हम कॉन्शियसली हमें जो ट्राई कर रहे हैं कि ऐसे करना है, ऐसे करना है, वैष्णव अपराध नहीं करना है, सीधे बैठना है, सुबह जल्दी उठना है. लेकिन जैसे जैसे आगे आ जाएगा, तो ऑटोमेटिकली हमारे को सुबह उठने का प्रॉब्लम नहीं रहेगा, हमारे को लगेगा कि मॉर्निंग में चैंटिंग होती, मॉर्निंग में
आपसे बाद अभी तो आप चैंटिंग मॉर्निंग में करने का पूछोगे, कुछ समय के बाद कोई पूछेगा चैंटिंग कब करनी होती है, आप चैंटिंग तो होती है मॉर्निंग में, शाम को होती ही नहीं है, करनी ही मॉर्निंग में होती है ना। एक डिवोटी बताते हैं कि चैंटिंग मॉर्निंग में होती है ना, दिन में करते हैं और रात को हमें करनी पड़ती है ना। तो बेस्ट ये है कि हमारा मॉर्निंग में चैंटिंग होती है, मॉर्निंग में ही एक्चुअली है ना, तो बाकी तो हम करते हैं या करनी पड़ती है। तो इनिशियली स्टेजेस में ऐसा हो सकता है, लेकिन वी हैव टू कीप गोइंग ऑन, वी हैव टू कीप गोइंग ऑन। दैट दैट्स रस्सी वाला एग्जाम्पल आता है हमारा, है ना, जब कुएं से पानी निकालते हैं तो रस्सी के वहां से वो एक पत्थर को भी वो कर देता है। तो होली नेम इज वेरी स्वीट एक्चुअली। अजामिल का उन्होंने ऐसा उद्धार कर, हमारा नहीं करेंगे क्या? ऐसा कैसे हो सकता है? भगवान इतने वो नहीं है एक्चुअली। भगवान ने ये बिल्कुल मिनिमम चीज इसलिए दिखाई है ना, कि मिनिमम चीज से आप मैक्सिमम तक कैसे पहुंच सकते हैं। भगवान भगवद गीता में कभी नहीं बोलते मेरे को 56 भोग लगाओ, कहते पत्रम पुष्प फलम तो है, कि मिनिमम चीज तो हर व्यक्ति कर सकता है ना। नामाभास में अपने बच्चे का नाम तो हर व्यक्ति रख सकता है ना। तो उन्होंने एक चीज धर्म भगवान ने इस तरह से मैं आपको वो दिए हैं कि किस तरह से हम इसको और अच्छे से कर सकते हैं। थैंक नेक्स्ट यू वेरी मच। हरे कृष्णा प्रभु जी, थैंक यू वेरी मच। आपने बहुत ही सरल तरीके से और डीप तरीके से क्वेश्चंस के आंसर दिए। डिवोटीज को बहुत अच्छा लग रहा है प्रभु जी। बहुत सारे कमेंट्स आए हैं प्रभु जी आपको थैंक करने के लिए, अप्रिशिएटिंग। थैंक यू वेरी मच प्रभु जी। ऑल द रिक्वेस्ट बेस्ट यू टू प्रभुपाद कम मोर रेगुलरली प्रभु जी। की जय। आई ट्राई माय बेस्ट, मिस रामराज प्रभु आई जी की जय। फॉलो योर इंस्ट्रक्शंस, व्हाट एवर यू से आई विल डू फॉर यू। धन्यवाद हरे कृष्ण धन्यवाद, दत्त, थैंक यू। श्रील प्रभुपाद की जय। वर्तमान आचार्य थैंक वृंद की जय। यू। वंश कल्प करो वृक्ष के पास इंद्र देव शास्त्र का नाम पावन बोले। हरे कृष्णा प्रभु जी, धन्यवाद प्रभु। हरे कृष्ण कृष्णा, हरे कृष्णा प्रभु, हरे कृष्णा। कृष्ण दादा, कृष्णा प्रभु जी, धन्यवाद। हरे कृष्ण दादा, थैंक यू।